अस्सलामुअलैकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर खैरियत से होंगे। तो आप लोग देखे होंगे हमारे ब्लॉग में कितना इंजन टूटा है, किसी का फट गया है, किसी का 2 टुकड़ा में बँट गया है। आपने बहुत सारा देखा होगा हमारे ब्लॉग में। तो ये देखे, इसका मैं बता रहा हूँ। ये देखे पहले कितना कनेक्टिंग रॉड। आप लोग सोच रहे होंगे कि फटता कैसे है, टूटता कैसे है, 2 टुकड़ा इंजन कैसे हो जाता है। तो ये देखे, ये कनेक्टिंग रॉड है और पिस्टन नहीं है। तो ये बिल्कुल सीधा स्ट्रेट होना चाहिए। तो ये स्ट्रेट नहीं है, ये टेढ़ा हो गया है। तो टेढ़ा होने का रीज़न क्या है कि मेरे पिछले व्लॉग में आप लोग देखे होंगे कि बहुत ज़्यादा बारिश हुआ। बारिश होने के बाद में इंजन में पानी सब जाने के बाद में गाड़ी वाले को पता नहीं चला। उसके बाद में उसने बार बार स्टार्ट किया है, उसके वजह से ये हो गया है। तो ये क्या होता है कि ये जैसे टेढ़ा होता है, ये बैलेंस में सीधा रहेगा तो सीधा ये चलता है, ऊपर नीचे चलता है कनेक्ट। और ये टेढ़ा होने के बाद में ये मतलब सीधा नहीं चलेगा, तो एक आपस में टकराता है। टकराने के बाद में जहाँ से ये होता है, ये फूट गया, ये कनेक्टिंग रॉड टूट जाएगा, तो वहीं से वो फाड़ देता है इंजन को। फाटने का मतलब होल हो गया। और उससे ज़्यादा आप सेल्फ मारिएगा तो 2 टुकड़ा में ऐसी हो जाता है। तो हमारे अगर नहीं देखे तो हमारे पिछले ब्लॉग में जाकर देख सकते हैं कि इंजन का दो टुकड़ा हो गया हुआ है, किसी में छेद हो गया हुआ है। तो मेन रीज़न यही है, जब कनेक्टिंग आप ज़्यादा स्टार्ट करते हैं, सेल्फ मारते हैं, तो ये टेढ़ा होता है। टेढ़ा होने के बाद में इंजन फट जाता है। तो अगर नहीं देखे हमारा इंजन यदि मैं तो फुल व्लॉग सब बना के मैं रखा हूँ, आप लोग जाइए और देखिए। तो देखिए ये कितना कनेक्टिंग रहा है। ये भी टूटने वाला है लेकिन टूटा नहीं है ज़्यादा। ये अच्छा ओरिजिनल वाला होने की वजह से ये टेढ़ा हो गया है। तो देखें आप।